अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मैं नई जोड़ी लेके आया हूँ एक कबूतरों की। और कबूतरी माशाल्लाह जो है ना ये अंडों पे बैठ गई है। तो दुआ करें इसमें से जो है ना बच्चे निकले, अल्लाह खैर करे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। ये माशाल्लाह मादा है और ये जो ऊपर ये जो है नर है। ओके, अल्लाह हाफिज़।